ये है देखिए, जो गैस जहाँ से डलाएगा, जो गैस चार्जिंग लाइन होता है उससे वेल्डिंग कर रहे हैं। देख सकते सारा पाइप हमारा जॉइंट हो चुका है। अब हम लीकेज चेक करते हैं आईना से। पीछे देखिए वेल्डिंग कहीं छूटा वगैरह तो नहीं है, तो हम देख लिए है सही है पूरा वेल्डिंग। तो चार्जिंग नेपल का अब हम इसका जो पिन खोले थे, अब फिर से हम इसमें लगाएंगे। देख सकते हैं जैसे चार्जिंग नेपल का जो पिन को खोले थे उसको लगा रहे हैं अभी हम। और देखिए किस तरह से लगाया जाता है, उसी के ढक्कन से